स्टार्ट हो रही है बनना। इधर ऐसे पूरा व्यू आना चाहिए, डाला भी आना चाहिए। मैं भी आ रही हूँ। भाई पीछे पैर टच हो गया दुआ में चाचू ब्रेक क्यों कोड रहे ब्रेक नहीं कोटी मैं क्या दुआ बस अल्ले गया नहीं पीछे के पास तो पीछे जाओ दे दवार ही देखनी है नहीं दवार तो क्यों ना कुछ नहीं होना अब वो है बात अच्छा पेंट करना है यहाँ पे। अली इधर आ जाओ। अली अली इधर आ जाओ। अली ये देखो यहाँ बैठ जा। कट्टी कितने ले कट्टी नहीं है ले टायर तो गया मैं उनका तो खोल इधर मैं भी आ रहा हूँ कि नहीं आ रही हैं। वैसे वहाँ पे पेंट करना है। मैं अली यहाँ पे रहो, यहाँ पे काट आओ काट बोलो मैं घुमा रहा हूँ बोलो घुमा बस थोड़ा नहीं ना फेंक मार राम लीला में आ गया डाला दिया फाड़ के पूरा खा दे इंदा करो कर सीधा घुमा घुमा डाल दे घुमा जानते जानते वाला देखो कार मोड़ मोड़ काट बोल काटा सीधा दूसरे का 5 को होगा 4 मिनट 15 सेकंड। सरकारी तो नहीं चल ना बस बस बस
ਅਲੀ ਜੱਟ ਇਹ ਲਾ ਕੇ ਆ ਕੋਈ ਕਰੀ ਯੈਸ ਲਾਈਕ ਚਾਚੂ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠ ਜਾ ਇੱਧਰ ਬੈਠ ਜਾ ਚਾਚੂ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠ ਜਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ अली क्या हुआ है? इधर देखो। बना दी 6 मिनट इधर ही है तो इधर काट बोल इधर काट इधर काट को थोड़ा पीछे ना चलो तो काट खोल गई इधर आ जा मैं भी अच्छा चलो इस तरह वीडियो बना के रखो बस कुछ हुआ ना चाचू दोनों चाचू ठीक है ठीक है पीछे मारने ऐसे ना कर दूसरा कर मार लांगे यार इधर कर एकदम ला पीछे मारना सेट हो गया यार ये कर इधर सीधा टायर कर ना सीधे हाँ देख कि वो दिन लैंड आउंदे रहंदा स्ट्रैक्शन होते नहीं हो जाना वो काट फुल टाइप का चल भाई बस फुल टाइप पे कर मेरे यार फुल टाइप में फुल ठंडा जान दे किधर करूंगा ट्रैक्टर क्रश कर से चलो मोड कॉल कटिंग कर दो हिंदी कर देती हूँ ला जल्दी कर बट्टे क्यों बुला रहे बस हिंदी कर के निकाल कर जान दे देख इतने ही पानी हो गई और चीज यस डन थोड़ा जिहा और करना है तो आइए गैस इधर आइएगा बस बस ठीक है यार दाल थोड़ा इधर ला मैं क्यों ला बस एक ला यार ओके हो गया भाई ना मुमकिन नहीं तो बंदा करो मुझे जल्दी काम करे वो पहला लाड़ी ना कोड़ी आ गए